AK आदि 9048 बंदूक का नाम है। बहुत अच्छी बंदूक है, इजी टू लोड रिलोड है। आवाज़ सुनिए इसकी, ये देखिए आवाज़ कितनी बेहतरीन है, छर्रे निकल जाते हैं। ISI वालों के लिए एकदम सही है। पाकिस्तान के जो बजट है उस हिसाब से एकदम फ्रेंडली है। जैसे पाकिस्तान चाहे तो उसके घर में अपनी माचिस से भी कर सकता है। अब जो है इस माचिस को बस एक लगाना है। देखो बजट फ्रेंडली है, पाकिस्तान के लिए स्पेशल बनाई गई है। इंडिया के थ्रू देखिए डालते ही आधी तिल्ली नीचे, अरे देखिए आवाज़ देखिए, साउंड देखिए। इंडिया वाले एकदम डर जाएंगे इससे। पाकिस्तान को परचेज करनी है मेरे से कांटेक्ट करें एकदम।